गले में खराश हो या गले में खचाव हो या स्मोक की वजह से सांस लेने में दिक्कत पेश आ रही तो ये कहवा एक नंबर इलाज है। इसलिए इस फ़ायदेमंद रेमेडी को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, बल्कि फुल देखते हुए जाइएगा। जिसके लिए सबसे पहले मैंने 1.5 गिलास पानी लिया। जैसे ही पानी गर्म हो गया तो उसमें मैंने आधी मोटी इलायची, काली वाली इलायची जो है वो आधी ऐड की। उसको खोला और उसके आधे जो दाने हैं वो उबलते हुए पानी में ऐड कर दिए। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच के बराबर सौंफ, और पानी बॉयल होते हुए में ही हम सारा कुछ डालेंगे और साथ साथ ही ऐड करते जाएंगे। इसलिए वीडियो के साथ रहिएगा। फोक की वजह से आने वाला जिस भी किस्म का प्रॉब्लम होगा उसके लिए ये रेमेडी कहवा इंतहाई मुफीद साबित होगा। उसके बाद इसमें डालूँगी 1 अदद लौंग और 1 इंच का दालचीनी का टुकड़ा। किसी भी किस्म की एलर्जी का प्रॉब्लम हो, जो कि आजकल फोक के मसाइल की वजह से एलर्जी वाले लोग बहुत ही डिस्टर्ब हैं। जिस भी किस्म की एलर्जी हो, छींकों की हो या सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही हो, अगर आप एक दफ़ा ये कहवा पी लेंगे तो आप डेली इस कहवे को खुद ही बनाएंगे और डेली पिएंगे, क्योंकि इतना फ़ायदेमंद है कहवा। और मैं इस कहवा को डेली बनाती हूँ और रोज़ अपने हस्बैंड को देती हूँ, ताकि उनके लिए फोक के जो असरात की वजह से छींक की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है, उसके लिए इंतहाई मुफीद है। उसके साथ साथ गले में खचाव आ जाता है, गले में ख़ारिश होती है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, सीने में जकड़न होती है, बच्चों को बड़ों को सबको ये प्रॉब्लम फोक की वजह से आ रही है, तो तमाम मसाइल का ये हल करेगा। दालचीनी के बाद मैंने इसमें ऐड किए 5 से 6 पत्ते खुश्क पुदीने के। अगर खुश्क पुदीना ना हो तो आप फ्रेश भी यूज़ करते हैं, लेकिन मुझे इसको रोज़ बनाना होता है, इसलिए मैंने पुदीना खुश्क करके रखा हुआ है। उसके बाद इसमें मैं ऐड करूँगी पेशावरी कहवा के 3 से 4 पत्ते। उसके भी इसी में जो लीफ हैं ड्राई वाले उबलते हुए कहवे में उनको भी ऐड करेंगे और इस कहवे को बॉयल होने देंगे, जो कि 1.5 गिलास पानी था। और इसको मैं तब तक बॉयल करूँगी जब तक कि ये 1 कप नहीं रह जाएगा। और जितनी भी मैंने क्वांटिटी इसमें इंग्रेडिएंट्स की डाली है वो 1 कप के लिए है, इसीलिए 1 कप के बाद अगर आपको 1 कप से ज़्यादा बनाना हो तो इसी मिकदार से आप इन चीज़ों का इजाफ़ा करते जाएं। लेकिन इतनी क्वांटिटी 1 कप के लिए काफ़ी होगी, जो कि टेस्ट बहुत ही इन्हेंस होगा और किसी भी चीज़ के टेस्ट का तीखापन बिल्कुल भी फील नहीं होगा। जैसे ही पानी बॉयल होके आधा रह जाएगा, तमाम चीज़ों का जो असर है वो इस पानी में निकल जाएगा। तो अब मैं इसमें डालूँगी 1 इंच के टुकड़े के बराबर अदरक लूँगी और इसको बिल्कुल मोटा मोटा सा काट के इसमें ऐड कर दूँगी। अदरक को पेस्ट नहीं बनाना या दरदरा नहीं करना, फिर इसका टेस्ट बहुत तीखा फील होगा, इसलिए इसको काट के ही ऐड किया जाएगा। स्पेशली बाइक चलाने वाले हजरात को फोक का बहुत ज़्यादा जो है वो असर हो रहा है, इसलिए उनके लिए भी इंतहाई मुफीद होगा। पूरी सर्दियाँ आप इस कहवे का यूज़ कीजिए, आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। आज का ये रेमेडी कहवा पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हौसला अफजाई के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते जाएँ, और साथ ही साथ अपनी कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी लाजमी कीजिए कि आज का ये रेमेडी कहवा आपको कैसा लगा। साथ ही मैं इसको स्टेन कर लूँगी। स्टेन करने के बाद जिस चीज़ का टेस्ट आपको पसंद हो, चीनी ऐड कीजिए, जो शहद ऐड कीजिए, या गुड़ का टेस्ट पसंद हो तो गुड़ भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी आधा लीमू, जो कि इसके टेस्ट को भी बहुत इन्हेंस करेगा, और साथ ही साथ अगर सीने में जकड़न है या सांस में प्रॉब्लम है तो लीमू का जो टेस्ट है वो उसको खोलेगा। इस रेमेडी वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ भी लाजमी शेयर कीजिए, ताकि वो भी फोक के असरात के लिए इस रेमेडी कहवा को यूज़ कर सकें। सुबह में, शाम में, दिन के जिस भी हिस्से में आप चाहें तो इस कहवा को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर स्पेशली आप सुबह में इसको यूज़ कर लें तो सारा दिन आपको इसकी दोबारा ज़रूरत नहीं।